गाइस, आज के समय पॉपकॉर्न खाना किसे पसंद नहीं, और आज हम इसको एक अलग तरीके से बनाएंगे, यानी कि हम इसको अपनी फर्नेस में बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।